तो दोस्तों आज ये जंगलों के बीच एक हिडन वाटरफॉल का शेयर किए और साथ ही में अंग्रेजों का बनाया हुआ 100 साल पुराना झील। तो दोस्तों मैं सुबह ही उठ के दातुन करके खा ही रहे थे, तभी एक भैया आते हैं और बोलते हैं कि चलो एक हिडन वाटरफॉल एंड और क्या बाइक निकाल के चल पड़ते हैं। हाय गाइस, जाहिर थे तभी पता चलता है कि सचिन चाचू को इंजेक्शन लेना है, क्योंकि ये रूम में बाय मिस्टेक चाकू से कट गए थे। और ये खूबसूरत नजारों को देखते हुए पहुंच जाते हैं झील। झील पहुंचते ही यहाँ पता चलता है लोकल से कि ये 100 साल पुराना बनाया हुआ झील है, क्योंकि ये अंग्रेजों ने बनाया था। परंतु हम लोग ये झील का एंजॉय लेके चल पड़ते हैं मिनी वाटरफॉल की ओर। एंड ये जंगलों का खूबसूरती देखते हुए पर्यावरण का, और यहाँ आते ही ना आते मेरा खतरनाक नहाने का चूल पड़ जाता है और इनके साथ भी सुमन भैया को भी। एंड दोनों मिलकर पूरा नहाते हैं।